I forgot. I forgot. Thank you. Thank you for reminding me. Okay, so I'll repeat this. This is what was stories tar hote apan, now we can't record entire stories again. So I'll repeat a little bit of what I've told Sangeeta, and then we'll start so that it gets recorded and you can see it. So Sangeeta's story is about mother and a girl. When mother and a girl, ki wo ladki ladki bolti hai ki wo बाजू वाली आंटी बार बार हमारे पास कुछ मांगने को क्यों आती है, तो मम्मी उसको बोलती है कि ऐसे भी सोचते नहीं है, कभी किसी को जरूरत पड़ेगी, किसी की नीड होती है, वो देखना होता है, वी आर ह्यूमन बीइंग्स एंड ह्यूमैनिटी इज मोर इम्पोर्टेंट इज व्हाट शी टेल्स हर। एंड कभी फिर कोविड का लॉकडाउन होता है और लॉकडाउन में उनके घर में जो दादी या नानी होती है शी इज इन्फेक्टेड, सो घर में लॉकडाउन होता है, एवरीबडी इज क्वारंटाइन, शी दे कांट गो आउट, क्योंकि वो बाहर नहीं जा सकती है, इसलिए वो लड़की बोल रही होती है कि अभी हम लोग क्या करेंगे। तभी वो बाजू वाली आंटी बेड पर जाती है, बोलती है कि आप चिंता मत करो, आपको जो भी बाहर का आना है मैं लाके दूंगी, और आपका सुबह का नाश्ता और खाना भी मैं लाके दूंगी आपको। दैट इज व्हेन द गर्ल रियलाइजेस कि शी वाज रॉन्ग, दैट आई हैव आस्क्ड हर टू थिंक ऑफ शॉर्ट्स नाउ, we are looking into film making, actual film making, practical. So I told her how to design the shots, ke aap darwaze ke paas jayengi, darwaza long shot mein hoga, aap jaake ladki kholegi darwaza khulte samay latch ka extreme close up hoga, darwaza khulega to mid shot hoga, piche se ladki ki peeth dikhegi aur samne aunty aayegi, wo baju wali, unka mid shot rahega, aunty ke haath mein katori hai kuch, maybe she is asking for some sugar jo ghar mein nahi honge. So the girl with a very sarcastic or very irritated expression calls the mother. फिर कैमरा जाएगा उस औरत के पीछे, आंटी के पीछे, और वहां से OS होंगे, ऐसे करके करके how to make it more interesting, जितने shots ले सके उतने shots आपको shoot करना है, okay? Then Farida ma'am has got a soul story. Her brand is soul story. So she's talking about feet. जैसे हमारे जो तलवे होते हैं वो तलवे कुछ कहानी कहते हैं, right? हमारे तलवों से एक्चुअली देयर इज अ साइंटिफिक फैक्ट आल्सो, एम आई राइट, योर फीट आर वेरी सेंसिटिव एंड इट कैन, इट्स अ वेरी साइंटिफिकली थिंग, सो अपने तलवे भी कुछ कहानी कहते हैं, और उसके ऊपर उनकी स्टोरी है कि छोटे से बच्चे क्रिप में या एकदम छोटे बच्चों के पैर से लेके ओल्ड एज तक उनको तलवों से एक कहानी बतानी है कि कैसे जिंदगी कटती है, और कैसे जिंदगी कटते कटते वो तलवे जो होते हैं वो जिंदगी की कहानी बताते जाते हैं, ये उनको दिखाना है, ये उनका उनका बेसिक कॉन्सेप्ट है, विच इज गोइंग टू शूट, एंड आई जस्ट टोल्ड हर दैट वी हैव टू शूट इन सच अ वे दैट यू शो इट हैज टू इमोशनली कनेक्ट विद द ऑडियंसेस, क्योंकि यू आर टॉकिंग ऑफ सोल स्टोरी, एंड सोल स्टोरी हैज गॉट डबल मीनिंग व्हेन यू प्रोनाउंस इट, इट इज ऑल्सो सोल स्टोरी, तो इस टाइप का कनेक्ट उसमें होना चाहिए, तो वो you have to show the person, the child, the woman, the old age woman also, you have to show their present status and then show the soul somewhere. We may shoot the souls, but we may not show the souls all the time. It is sometimes it is left to the imagination of the public ki main kya dikha raha hu. You shoot all the souls you are going to, don't even stop everything that you decided shoot. At end of it, we'll decide whether really we want to shoot the actual souls and show the actual souls or not show the actual souls. Maybe we'll leave it to the imagination. Right? Let us see how. So you should have everybody walking. So you will need to have people walking or in a long shot, right? The entire frame. You need people walking in mid shot. Right, so that their little gestures and expressions are also visible. Then you have to have them in front view and back also, depending of course. Then you have to take their mid shot from the hip downwards, right? Hip downwards. Unka feet ka chalna. To agar ho sake, aap logon ko train kar sake, ya fir aap shoot kar sake. Maybe you can take a little bit of pants. So chal rahe hain unke pair, chalte chalte kadam. आपका माइक ऑफ है। Thinking of some panning, some also tracking, you know, going yeah. with the shoes. Yes. So all yes. of that I was thinking, you know, to myself कि वो सब भी हो सकता है। Yes. तो in fact आप हर व्यक्ति का पीछे से tracking shot लीजिए चलते चलते।
डोंट फॉरगेट पीछे से। दैट, पीछे से ट्रैकिंग शॉट, चलते चलते ट्रैकिंग शॉट ले ही लीजिए। सबको बताइए कि आपको ट्रैकिंग शॉट चाहिए। मैं आपको एक पिक्चर बता दूंगा, यू नीड दिस। Rough drawing, but you need this yes while walking from behind. ये आप कम से कम 5-6-10 feet चलते वाला आपको ट्रैकिंग शॉट चाहिए। ओके। हर हर व्यक्ति का, लड़की का, बूढ़े का, बच्चे का, इवन द यंग गर्ल नीड अ ट्रैकिंग शॉट। ओके, बिकॉज़ आई गॉट एन आइडिया while we are talking about it, thoda sa kuch dimag mein aa raha hai, so but I, it's not yet crystallized, so lekin wo tracking shot zaruri hai, ek tracking shot piche se, ek tracking shot aage se bhi ho sake to, I know it's difficult, logon se karke lena thoda sa difficult hai, lekin try, maybe you can shoot one for on one I person. Will do that, yeah, and then so send whatever that as a this. But most of the times I was thinking that I myself should do it so that I get a hang of the shots. So that is something that I'll try. Possible, if it's not possible, you do one person's entire shoot, right? And then you send all those WhatsApp to tell them this is what I want. Hai na? So usse, so fir slowly build up karne mein aasan ho jayenge. And you need to take a front shot of their clothes. Close shot or mid shot of the person walking, and some sort of expression or whatever they do, kind of thing in their life. So we will play. We need a room to play in your ad. हम लोग को खेलने में बहुत जगह चाहिए. अगर हम लोग को खेलने में जगह नहीं मिली तो थोड़ा सा constrict हो जाएगा अपना concept. जितना shoot कर सके उतना shoot करें. फिर build up करेंगे. तो कल मैंने आपको जैसे बताया, आपको मैंने वो लिजर्ड वाली फिल्म दिखाई, द टीम दिखाई आपको, उसमें उसमें मैंने जितना भी शूट कर सका शूट करते गया करते गया करते गया करते गया, सो यू नो आई कुड प्ले विद इट व्हेन आई वाज बिल्डिंग द एक्चुअल फिल्म, आई कुड प्ले विद इट, ये शॉट फिर वो शॉट फिर वो शॉट, तो कट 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 करके आई कुड मेक इट लुक वेरी इंटरेस्टिंग, अदरवाइज इट वॉज अ म्यूंडेन कुछ कुछ एंड्स कैरिंग अवे अ लिजर्ड समवेयर, दैट्स ऑल. But to build it, you made it so dramatic. Oh my God! that is storytelling. That is. I like the music also that went. अरे वो तो रंगीला का म्यूजिक है. Yeah, बहुत ही like it was so apt to have that music over there. उसकी वजह से वो monetize नहीं होता है मेरा फिर. I don't monetize anything at all. But उसकी वजह से मेरा channel has been banned for monetization. Not that I make money in that. उससे पैसे मिलता है actually. इतने भी कुछ films नहीं है मेरे. But without even asking for monetization, they have banned my channel for monetization because I have used copyright. Okay. So we have to be careful about all of that also. I will be telling you what to do about music also. We will avoid any copyright issues. Okay. So we will not allow any copyright issues to come in. YouTube में उनका studio है. And YouTube gives away a lot of free music. We use only free music. Royalty free. Free मतलब royalty free. Total और बहुत है. चुको choice करने के लिए बहुत है. So it does matter. बहुत है बहुत. So I'll tell you all that. जब time है अपने बता दूँगा. Okay. So you got the concept right. Okay. Yes. Kind of short sermon. Okay. Mrunal madam, तुमसे फिल्म आता. So your film is about विकास संगीत हो तुम्हारा अंतरा लकेश अंतरा है ना चाची रपंजल रपंजल सोने रपंजल है कि रापुंजल है कि क्या प्रोनाउंस करता है तेरा हाउ डू प्रोनाउंस दैट आई ऑलवेज मेक अ मिस्टेक ऑलवेज व्हाट इज द रियल प्रोनाउंस रपंजल बोल ओके ओके बहुत रपंजल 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 ओके सो रपंजल जस्ट रादर Rapunzel is one characters which is not on screen. She is there at the back of the entire story. कारण तिचे लाम केस, तिचे सोनेरी केस आणि ती स्टोरी आहे. तर आता तुमच्या तुमची मुलगी आहे का? हो सर. अंतर. हाँ डॉक्टर. या डॉक्टर ना मुझे तुम्हें हाँ. हाँ सर. तो तिचा. सर जी शूटिंग मध्ये.
आहे ना ती, मी आज शूट केलेलं दाखवलं ना त्यात ती जी आहे ती. अच्छा हा ओके ओके ओके. आणि ती चाची हे दोघेच मॉडेल आहेत सर घरात. बर गुड गुड. काय घरात घरातल्याच दुकान आपण बकरा बघतो जनरली सगळ्यांना. मी दाखवणार आहे तुम्हाला, मी माझा बकरा दाखवणार आहे तुम्हाला भविष्य. सो तुमचा तुमच्यामध्ये सुद्धा तुम्हाला शॉर्ट्स खूप घ्यायचे आहेत. ओके आता फॉर एक्झाम्पल आजी आणि मुलगी यांच्यामधलं ते संभाषण आहे. आणि म्हणजे आजी कोविडमध्ये आजी गुंतल्यात नेटफ्लिक्स मध्ये का जिओ जिओ काय जिओ फिल्म्स नाही जिओ मुव्हीज काय ते जिओ टीव्ही जिओ टीव्ही जिओ टीव्ही हा सर आज ते ओएस काढलेला ना आज मी तो. हा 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 बरोबर. ओके ओके ओके. आजी जिओ टीव्ही मध्ये गुंतलेले आहेत आणि दिवसभर तर त्यांच्यात. सो यू हॅव टू शो दॅट अ लॉट लॉट. म्हणजे त्या दोघी जणी काय करतायत दिवसभरामध्ये ते तुम्हाला बरेचसे शॉट घ्यायचे, त्यामुळे तुम्हाला ते कट्स करता येतील की. आणि मधून मधून घड्याळाचे शॉर्ट्स घ्या सकाळ, म्हणजे घड्याळाचे शॉर्ट सकाळपासून संध्याकाळपर्यंत घड्याळाचे शॉर्ट्स घ्या. म्हणजे मधून मधून अहो घड्याळ एक छोटं घड्याळ घ्यायचं ठेवायचं टेबलावरती आणि त्याचे शॉर्ट्स घेऊन ठेवायचे. ओके हां मग ते आपण मिक्स करू. म्हणजे तुम्हाला प्रत्येक वेळा जाऊन 2 वाजले की घरा 3 वाजले मोबाईल मोबाईल मधले घेतले तरी चालतील. मोबाईल मध्ये ऍड अ लिटल बिट ऑफ ड्रामा. एखादा छोटा घड्याळ असेल घरामध्ये ते घ्यायचं, त्याचा काटे फिरवून सगळे शॉट एकत्र घेऊन ठेवायचे. ओके अँड देन इन एनीथिंग वी पुट इट वेअर एव्हर वी वॉन्ट असं आहे. ओके यू डोंट वेस्ट टू डू दॅट, यू जस्ट चेंज द टाइम अँड कीप ऑन टेकिंग द शॉट एकदम. यू जस्ट डू दॅट. ठीक आहे. शक्यतो शक्यतो त्याच्यामध्ये सेकंडचा काटा असते म्हटलं व्हिडिओ घ्यायचे बरोबर. म्हणजे 10-15 सेकंदाचा व्हिडिओ घ्यायचा प्रत्येक वेळेस. म्हणजे सकाळी 8 वाजताचा घेतला, 9 वाजता घेतला, 10 वाजता घेतला, मग 12 वाजता घेतला, मग 2 वाजता घेतला, ते 10-10 सेकंदाचे शॉर्ट घ्यायचे. एकाच ठिकाणी ठेवायचा कॅमेरा माउंट करायचा आणि सगळे शॉर्ट घेऊन टाकायचे. मग एडिटिंग मध्ये आपण ते इन्सर्ट करतो जिथे जिथे हवे. ओके अच्छा. सो सो नाऊ युअर कॉन्व्हर्सेशन बिटवीन द डॉटर अँड द ग्रँड मदर, ह्याच्यामुळे तुम्हाला ओएस वापरायला लागतील. नंतर तुम्ही जसा शॉर्ट घेतलाय ओएस जिओ टीव्हीचा परफेक्ट शॉट होता तो, तसा शॉट घ्यायला लागेल तुम्हाला बरोबर. ते तुम्हाला दाखवायला लागेल. मग तुम्हाला एक असा शॉट घेता येईल इंटरेस्टिंग शॉट असा की तुम्हाला म्हणजे खालून शॉट घ्यायचा, म्हणजे मोबाईल फोन असा दिसेल हा माझा इथे कॅमेरा ठेवायचा तो माझा आणि इथून मोबाईल फोन फोरग्राऊंडवर घेऊन आजीचा चेहरा दिसेल असा असा शॉट येईल तुमचा असा. ओके सर. म्हणजे मी आता माझ्या मोबाईल फोन कडे इतका काही बघतोय. हा जो हे जो एक्सप्रेशन आहे की मी टीव्ही बघतानाच, तर टीव्ही बघतोय आपण, पण आता मोबाईल मध्ये बघतोय म्हटल्यावर हा असा शॉट आला पाहिजे तुमचा एक असा. मी कॅमेरा तो आजीचा शॉट असा एक आला पाहिजे तुमचा. ओके ती बिझी आहे ते बघण्यात, ती बिझी आहे खालून आला पाहिजे शॉट वरती. सो यु नो यू हॅव टू थिंक ऑफ दिस, दिस इज व्हॉट मेक्स इट सिनेमा बरोबर. त्यामुळे तुम्हाला खालून एक शॉट घेतला तर तो आणखी इंटरेस्टिंग बनेल. सो एव्हरीबडी यू शुड थिंक ऑफ सच थिंग्स की वेगळा शॉट कसा घेता येईल, वेगळा अँगल. कारण आता जे ज्या ज्या अटेन्शननी त्या बघत असतील जिओ टीव्ही एखादं सिरियल असेल किंवा जे त्यांना आवडतं ते, तर त्याच्यामध्ये ते बघताना एक्सप्रेशन पण देणार अरे बापरे काय झालं समथिंग लाईक दिस. आता मुद्दाहून करायला लावू नका, आपण डेथर वॉच द हर हर सिरियल विच ही लाईक. सर ती नॅचरल करते, ती ऑलरेडी नॅचरल ते सगळं करते. मध्ये एक मी तो मिड शॉट काढलाय ना जो ज्याच्यामध्ये ती भैया बटाटे हे क्या कांदे क्या उलटत, तो तिने नॅचरली असं केलंय. आम्ही खूप सेकंड फ्लोर ला आहे, तिने असंच आवाज काढून ते केलंय. अच्छा ओके. सो यू गेट इट, यू गेट इट. फक्त शॉट कसे घेणार ते बघा. ट्राय टू मेक इट एज इंटरेस्टिंग एज पॉसिबल राईट. आता दुसरा महत्वाचा शॉट तिचा, तिचे केस विंचरताना यू हॅव टू टेक एक्स्ट्रीम क्लोजअप गाय बरोबर. नंतर ते केस विंचरताना वरपासून खालपर्यंत स्लोली कॅमेरा असा मूव्ह करताना दाखवायचा.
स्लो मोशन ना ना स्लो मोशन आपण नंतर करू, जर का कॅमेऱ्यामध्ये स्लो मोशन असेल तर नाही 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 कॅमेऱ्यामध्ये स्लो मोशन करता तर नक्की करा, असतात 100% असे ना स्लो मोशन असतं कॅमेऱ्यामध्ये, स्लो मोशन कॅमेऱ्यामध्ये असतच असतो ते नक्की शूट करतो. एक्सट्रीम स्लो मोशन नका घेऊ, नॉर्मल स्लो मोशन घ्या. एक्सट्रीम स्लो मोशन ने फक्त 10 सेकंद ओके, तर तसे काही शॉर्ट्स घ्या मग ती म्हणजे ती बसते त्या पुरात नाच दिसते त्याच्या पुरात कॅमेरा म्हणजे कॅमेरामध्ये नाच दिसते आणि आजी पण दिसते मग तिचं केस विंचरते असा एक शॉट घ्या बरोबर. ते खूप घेऊन ठेवा, आपण कुठले वापरू कुठे ना वापरू इज अ डिफरंट थिंग, बट टेक अ लॉट ऑफ शॉट्स. अगेन एव्हरी फिल्म नीड्स टू हॅव अ लॉट ऑफ प्ले. इफ यू टेक सिलेक्टेड शॉर्ट्स देन यू गॉट ओनली सिलेक्टेड चान्सेस टू एडिट. द मोर शॉर्ट्स यू टेक फ्रॉम डिफरंट डिफरंट अँगल्स द बेटर इट इज फॉर अस टू एडिट. ओके प्लीज अंडरस्टँड टू फॉर अ प्रोफेशनल एडिट फॉर मी फॉर एक्झाम्पल मे बी आय एम स्लो बट इफ आय वॉन्ट टू एडिट रिअली रिअली गुड फिल्म आय टेक ऍट लीस्ट वन एंटायर डे टू एडिट अ 3-4 मिनिट. 4-5 मिनिटाची मॅक्सिमम फिल्म एका दिवसामध्ये एडिट करू शकतो म्हणजे ती अशी कलात्मक. नुसतं 2 लोकांचं कॉन्व्हर्सेशन मी 5 मिनिटात एडिट करेन. इफ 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 द कॅमेरा इज जस्ट माउंटेड टू पीपल स्पीकिंग व्हॉट इज देअर टू एडिट, बट इफ आय एम ट्राइंग टू मेक अ ड्रामा आउट ऑफ इट, इफ आय एम ट्राइंग टू मेक इट इन टू अन आर्टिस्टिक थिंग, आय एम ट्राइंग टू कन्वे सम मेसेज, आय टेक अ लॉट ऑफ शॉर्ट्स अँड वेन आय टेक अ लॉट ऑफ शॉर्ट्स आय टेक अ लॉट ऑफ टाइम टू एडिट विच इज व्हेरी नॅचरल. आयडियली you can in one shift, in we count in shifts right, 8-hour shift, in one shift you can edit maximum 5 minutes. Good edit, but I mean I'm talking of world class edit, not talking of just an edit. Just an edit to ha bataiye sir. I so what you're saying, editing is very important. The director takes all these shots from various angles, you know, and with various dimensions that he has in mind. But finally, it's the editor who has a say about what stays and what goes. So, aise kabhi hua hai ki director ka vision bada acha tha, magar editor ne uska sara satyanash kar diya. Satyanash kar diya, yes. Lekin aisa bhi hua hai ki director bakwas tha. लेकिन एडिटर ने संभाला फिल्म को. ओके दोनों आई वुड रियली लाइक टू अंडरस्टैंड दिस न्यूएंस आल्सो. आई ऑलवेज से दैट अ गुड एडिटर मेक्स अ बेटर डायरेक्टर बिकॉज़ यू नो व्हेन यू आर शूटिंग कि मुझे यहां पे एडिट यहां पे कट करना है. यस आई वांट टू टेक दिस शॉट. अगर मैं इस शॉट लिया तो मेरा अगला शॉट ऐसा होगा तो मेरे एडिट में और अच्छा दिखेगा. सो आई स्टार्ट थिंकिंग एडिट व्हाइल आई एम शूटिंग. So a good editor will always make. So that means the director needs to know everything about everything. Absolutely. He may not be an expert in the software, but he has the vision. So he understands the camera, he understands the light, he understands the edit, he understands the music, he understands which music will go with which actor. Right? Sab kuch manumun hoti. Sir, jo directors log ko technical expertise nahi hoti, training nahi hoti, wo ye sara kaise seekhte hai? Sahi, unko training. Because I have no samya, mujhe pata hai koi koi log like they are novice, they don't have technical training, aise course wagera kuch nahi kya hota, magar they are brilliant. They have the vision, ma'am. They have the vision. They know exactly what they are going to see. Ek type ka ek knack hota hai, ek natural inbuilt instinct hota hai, jiske unko pata hota hai ki mujhe ye shoot chahiye aur mujhe aise light chahiye, mujhe aise chahiye, ye this is the color I want. Ye unke dimag mein fit hota hai, wo direct kar sakte hain. Wo acha, for example agar main direct kar raha hoga, mujhe camera pata nahi hai, mujhe lights ka technically pata nahi hai, mere ko kitne db ka abhi light chahiye, कितने लुमेंस का लाइट चाहिए, कितना मेरे को इंटेंसिटी चाहिए, मेरे को टेक्निकली पता नहीं है, लेकिन मैं लाइट को बोल लाइट मैं कैमरामैन को कैमरामैन इज द पर्सन हु इज सपोज्ड टू अरेंज द लाइट्स आल्सो. मैं कैमरामैन को बोलता हूँ मुझे ना मूड मूड सीन लेना है, आई वॉन्ट टू डू सम मूड मूड शूट, यहाँ पे देर इज अ टेंशन बिल्डअप हो रहा है, शाम का समय है, एक जगह से मुझे लाइट चाहिए, ऐसा लाइट मेरे एक्टर के ऊपर आनी चाहिए, ऐसा उसको डिस्क्राइब करता हूँ. माय विजन इज देयर ऑन माय सीन इज रिटन राइट, माय स्टोरी बोर्ड इज रिटन, मैंने ड्रॉ करके रखे होते हैं मेरे फिगर्स कि ऐसे ऐसे कुछ चाहिए मुझे, मैं कैमरा मैन को तो ये ऐसे अरेंज करके देने में, मेरे असिस्टेंट डायरेक्टर बोलते हैं ये सब देना और चालू कर दे, एंड देन दे स्टार्ट अरेंजिंग एवरीथिंग. आई एम सिटिंग देयर ऑन द डायरेक्टर्स चेयर
आई एम सिटिंग ऑन द डायरेक्टर्स चेयर, मेरे बाजू बाजू में कैमरामैन होता है, मैं मुझे क्या मालूम होता है, मुझे क्या दिखना चाहिए, व्हाट आई लाइक आई नो. सो एवरी टाइम द कैमरामैन सेज सर शॉट इज रेडी, आई गो एंड पीक इनटू द आईपीस. ओके, टू सी एग्जैक्टली इफ दैट इज व्हाट यू गेट. इफ आई डोंट लाइक दैट आई से नहीं, मुझे ये लाइट नहीं चाहिए, निकाल दो, वो निकाल दो, ये दूसरा कलर डाल दो, मुझे ये पोजीशन नहीं चाहिए, मुझे ये चाहिए, ये चाहिए. आई पीक इनटू द आईपीस. And then when the shoot starts, I am in front of the monitor. छोटा सा. मैं shoot देख, live shoot देखता हूँ. I am looking at the live shoot. और मैं वहाँ से देख के बोलता हूँ cut. सामने एक छोटा सा monitor होता है, जिसके ऊपर मैं live shoot देखता हूँ. जब shoot होता है, वो सब चालू रहता है वहाँ पे. लेकिन मेरा पूरा 100% concentration उस छोटे monitor पे रहता है, जहाँ पे मैं scene देख रहा हूँ, play हो रहा. And that is the one which I decide कि if I realize कि no, this is something wrong, I say कट, वापस बोलता हूँ ऐसे ऐसे करो, वापस शूट करो, ऐसे होता है. दैट्स हाउ द एंटायर थिंग वर्क्स. एंड द डायरेक्टर इज द बॉस, डायरेक्टर इज द किंग ऑफ द शूट. दैट्स हाउ इट हैपेंस ऑलवेज. सो दैट्स हाउ द एंटायर शूट गोस. सो आप डायरेक्टर हो, अभी आप प्रोड्यूसर भी हो, डायरेक्टर भी हो, आप स्टोरी राइटर भी हो, आप स्क्रीन प्ले राइटर भी हो, आपको पूरा डिजाइन करना है. यू हैव टू डिजाइन एवरीथिंग, यू हैव टू थिंक ऑफ एवरीथिंग, राइट? एवरी स्मॉलेस्ट डिटेल इज वेरी इंपॉर्टेंट. That smallest detail is very important. You start thinking like that. All right. So it's 10 o'clock, but we'll still start the editing part. मैं अभी क्या करने वाला हूँ? मैं एक edit करके दिखाऊंगा आपको. This recorded, right? मैं quickly सब edit करूंगा और आपको दिखाऊंगा कैसे edit होता है. The story is my son tells me that I am bored. Right? My son tells me I am bored. So I said, चलो मैं तुमको एक नया game भी दिखाता हूँ. तो हम लोग नीचे बैठते हैं, एक चॉकलेट की बोतल, चार पांच चॉकलेट है उसमें मिलती है मुझे, वो चॉकलेट की बोतल में से चॉकलेट निकाल के उसके हाथ में देता हूँ. बीच में बोतल, मैंने जो आपको फिल्म दिखाई, मेरी एड फिल्म दिखाई, वो थोड़ी सी कॉपी की है मैंने. और मैं उसको बोलता हूँ, चल अभी तू वहां से चॉकलेट फेंक. वो चॉकलेट फेंकना चालू करता है, गिरती नहीं है. तो मैं बोलता हूँ बाद में कि अब ऊपर से फेंक. जब ऊपर से फेंकता है तो चॉकलेट अंदर जाके गिरती है. स्टोरी एंड्स, राइट? दैट्स द एड आई हैव काइंड ऑफ कॉपी. मैंने वो शूट किया है, मैं वही आपको मैंने सबको भेजा है. 6 वीडियोस आपने डाउनलोड किया है सब, आई सपोज, राइट? यू डाउनलोडेड द वीडियोस ना? यस सर, यस. हाँ, जयश्री मैडम, तुम्हारा ते वीडियोस ची लिंक पाठवले मी, वी ट्रांसफर शी ती नंतर डाउनलोड करा तुमच्या. ओके, 6 वीडियोस ची लिंक पाठवले, वी ट्रांसफर ने पाठवले. जस्ट हैव टू क्लिक ऑन द लिंक एंड यू विल गेट ऑल द वीडियोस. Computer or mobile or nine? Mobile or nine? Okay. So what I'm going to do now is I'm going to open Power Builder, which actually is already open. I'm just going to. By the way, I have done something else for this patch special. लेकिन आज नहीं. I'll be showing it to you tomorrow. क्योंकि मेरा I'm not happy with the shoot that I've done. मैं बाद में दिखाऊंगा. So. I begin the new project. Okay. मेरे बहुत सारे एप्लीकेशन खुले. एक मिनट, आई एम जस्ट क्लोजिंग एवरीथिंग. मेरा हमेशा ऐसा होता है, बहुत एप्लीकेशन चालू रहते हैं एट सेम टाइम. आई हैव 10 एप्लीकेशन ओपन एट द सेम टाइम. I'm presenting my entire screen. Okay, can you see the power director now? You can, right? So, दिख रहा है ना सबको? Everybody can see it, right? So, this is the power director interface. You open the power director. This is what you are going to see in the beginning. It's an untitled project. Now, I'm going to first save the project. File save, save project. एंड मैंने मेरे डेस्कटॉप पे वो फोल्डर बनाया जिसपे मैंने सब वो क्लिप्स जो आपको बताए थे वो मैंने मैंने दिए है. सो आई एम गोइंग टू से चोको. पीडीएस इज द वर्कशॉप
is the power director file. So I saved it. Now I have to now import those videos that I have shot with my son into this. I'm just going to select all these videos. All right. I'm just going to select all these videos. I'm going to pull them directly into this. If you see this, this is my interface. Sorry, wo automatically input ho gaya. So I've just pulled those videos from there. So yeah, pe chocolate 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six chocolate videos hai, right? So I shot them. Now, abhi maine jab jaisa aapko kaha tha abhi when I was telling you that you have to shoot OS, Sangeeta and Mrunal ma'am and Jayashri, you have to shoot a lot of OSs. Now, Farida ma'am will not need too many OSs because there's no conversation happening. So OS ki zarurat nahi hai unko. लेकिन आप लोगों को तीनों को बहुत ओएस की जरूरत है क्योंकि दो जन का कॉन्वर्जेशन आने वाला है राइट सो आई शॉट वन एंटायर कॉन्वर्जेशन फ्रॉम बिहाइंड मी एंड वन एंटायर कॉन्वर्जेशन फ्रॉम बिहाइंड माय सन्स सन राइट द वाइफ हैज बीन काइंड इनफ टू शूट इट फॉर अस एंड देन वी हैव शॉट दैट एंड नाउ वी आर गोइंग टू एडिट इट राइट सो हियर इट इज सो आई एम गोइंग टू टेक द फर्स्ट वन हियर नीचे आई जस्ट पुल इट डाउन आई कैन यू सी व्हाट आई एम डूइंग आई एम जस्ट पुलिंग इट डाउन हियर ऑन टू द timeline. This is called a timeline. This is called a timeline. What is a timeline? Every video, every audio in any software on earth, right, will work with the same principle that every shot you take starts with 0 second and ends at end second. There cannot be anything else, right? So it is always like that. It always starts sometime and that's why it's a timeline. It's the time is on the line, and what you see in a shot is actually number of frames, right? You only get a representation of motion. There's no motion in cinema. See, if I move my pen from this end to that end of the screen, right, and if it takes 1 second, 0, 1, 1 second, what you're seeing is movement, but when I record this, it's actually shooting 30 frames per second. As a standard today, we shoot 30 frames a second. So what you are actually seeing is 30 frames, but you are seeing it in 1 second. At the rate of showing your frames is 30 frames a second. So you get a representation of motion. Right? It's not motion. You are just seeing all the frames in rapid succession. That's why you think that the object. आप हम लोगों ने बचपन में ये सब धंधे किए ना, so last bench पे बैठ के क्या क्या करते थे? Notebook लेते थे, उसके ऊपर एक dot draw करते थे. बराबर, फिर दूसरे पेज पे और एक डॉट नीचे थोड़ा सा और एक डॉट नीचे थोड़ा, सो फ्लिप चार्ट बनाते थे अपना एंड वी यूज्ड टू प्ले दिस. तो डॉट ऊपर नीचे होता था, वही है राइट, वही है. सो द फास्टर यू प्ले द डॉट्स द फास्टर यू नो इट इट विल डू. सो दैट इज व्हाट फिल्म इज अबाउट. इट्स अबाउट नंबर ऑफ पेजेस ऑन विच यू गॉट डॉट्स, यू जस्ट गेट अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन. योर आई कैन नॉट डिटेक्ट सेपरेट फ्रेम्स. यू कैन आई कैन नॉट डिटेक्ट सेपरेट फ्रेम्स. It can detect sometimes. Some people can detect 16. Some people can detect only 8. ये अपने पंखे की जैसा है. आपका पंखा एक के स्पीड पे चला तो आपको तीनों ब्लेड दिखती हैं. दो पे चला तो आपको सब ब्लेड दिखता है. फुल फैन चला तो आपको सिर्फ ब्लर दिखता है. बराबर ना, सिर्फ ब्लर दिखता है फैन का. आपको पंखे थोड़ी ना दिखते हैं. It's exactly like that. So one shot, the camera records in a rate and generally nowadays use 30 frames per second. Right, so this is the timeline and it is shooting 30 frames per second. So actually I am seeing number of frames, right? ये अभी बहुत छोटा दिख रहा है. To expand this, I just use this part. See this. So I can just expand this. So it is not adding frames. I am just seeing an expanded view of the timeline. So now what I see actually is ये जो है, मैं अभी एक-एक मेरे arrow की से मैं एक-एक frame जाऊंगा आगे. देखो, एक दो, no, this is shaking that entire thing. I have to go from here. ये जो है dot. So I am going to use the dot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. You see that his का चेहरा ये देखो. So what you are seeing is number of frames that you saw. Number of frames. So that's what happens. Okay, that's what happens. So I am going to delete this from here. I am going to introduce again. What I have done, I have taken the chocolate one this here in the timeline. Okay, in this layer, and when you see this, so paap aur beta dono jan TV dekh rahe, and what you're seeing is one frame now. Right, you're actually seeing one frame now.
पैथोलॉजी। ओके, सो व्हाट इज सेइंग टू मी, अभी मुझे साउंड आया था, बताइए। You could hear that? Very faint. Okay, can't help it because it's not. So I'm going to increase the volume afterwards. But you could hear that. बहुत बोर हो रहा है, तो ऐसे चलो तुमको एक नया गेम दिखाता हूँ. And we get up from the place. So this scene is fine. I don't have to do anything. वहाँ पे वो bottle दिखते हैं, वो bottle नहीं दिखनी चाहिए. So I want to cut it before that bottle comes into picture. Right? I want to cut it before that bottle comes into picture. So I'm going to move some frames. Behind. Oh, this is fine. This is fine, fine, fine. Okay, now bottle dikh rahe, so I'm going to cut it here, right here. So I just go here, right click, and just split. Or I press Ctrl T, and we have our apartment delete kar deta. Right? It does not get deleted from the original movie, it gets deleted from the authoring mode only. Okay, now I'm going to check what is there in this. So let's just double click this. Okay. Okay, that's the shot I have taken. अभी क्या करूं मैं इसका, अभी ये तो पूरा हो गया शॉट, यहाँ तक तो पूरा हो गया, नॉट बैड. सो आई एम गोइंग टू जस्ट कीप इट एग्जैक्टली एज इट इज राइट नाउ एंड आई एम गोइंग टू सी व्हाट हैपेंस. लेट मी गो एंड सी द एंटायर सीन. मेरी टाइमलाइन कहाँ है? आई एम गोइंग टू माय टाइमलाइन. या सो आई एम गोइंग टू नाउ टेक द सेकंड वन एंड प्लेस इट एंटायरली एग्जैक्टली एज इट इज बिसाइड दिस. उसके आगे में पेस्ट किया तो यहाँ पे मेरा, मैं उठ गया. Fine. I'll keep it exactly as it for the time being. All right. मैं इसे रख देता हूँ इसको. ये पूरा पूरा रखता हूँ. अभी थर्ड में क्या है देखते हैं. डबल क्लिक किया थर्ड को. Okay, I'm going to take it up to here. So, मैं अभी पूरा ये डालता हूँ यहाँ पे. Let me see how it plays here. I'm going to cut it here. Split and delete this. All right. And यहाँ पे मैं पहले ही कट करूंगा. ये देखो अभी यहाँ पे कैसा है. ओके, आई एम गोइंग टू कट इट हियर बिकॉज़ आई हैव गॉट अ डायलॉग देयर स्प्लिट. ये वाला पार्ट अभी क्या होगा देखो. आई एम गोइंग टू डिलीट दिस, रिमूव एंड फिल गैप. ये देखो तो यहां से तो नाउ एंड आई हैव गॉट वन शॉट हियर, द चीट शॉट. आई एम एक्चुअली मूविंग द वन फ्रेम. देखा आई एम मूविंग वन फ्रेम. तो मुझे ये शॉट टिल द चॉकलेट सेटल्स डाउन यहां तक चाहिए. सो आई एम जस्ट गोइंग टू पुल दिस, यहां से थोड़ा सा ऐसे पुल करने वाला हूँ. चॉकलेट और यहाँ पे आई डोंट वांट द एंटायर थिंग. सो मैं इसको आगे आगे जाके आई एम जस्ट गोइंग टू कट इट टिल द चॉकलेट स्टार्स फॉलिंग इनसाइड द फ्रेम. देखो देखो तो आया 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 चॉकलेट जा रहा है चॉकलेट मेरा. अरे हाँ देयर इट इज. सो आई जस्ट टेक अ फ्यू फ्रेम्स हियर एंड यहाँ पे मैं इसको कंट्रोल टी करके कट करूंगा. इसका पहला वाला पार्ट निकाल दूंगा. Remove and fill gap. So अभी ये देखो. हाँ तो अभी इसमें से पहला जो पार्ट है वो निकालना है मुझे. देखो when he throws
I just take the till the chocolate reaches somewhere here, right? Till it reaches here, and then here I'm going to cut this. I'm going to expand this and watch it. I'll not show it hitting the bottle. I just split it here, or ye part mein nikal dunga here in the gap. Now see what happens. Sorry. Whatever. So it is now abhi let's see this edit, this one edit. I'm going to now see the entire edit. Okay, I'm going to see the entire edit right from the beginning. So from here, अभी बहुत बोर हो गया ना. आई एम गोइंग टू कट बिकॉज आई ऑलरेडी स्पोकन दैट इन द इनिशियल डायलॉग, राइट. सो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, स्प्लिट करता हूँ, एंड दिस आई एम गोइंग टू डिलीट एंड रिमूव द फिल द गैप, राइट. सो चलो उठो. आई कैन डू स्टिल फाइनल कट. अब ये नया गेम बताता हूं, ऑलरेडी है, ये भी कट कर देता हूं. स्प्लिट. सो आई मेक अ सिर्फ फाइनल कट. यू कीप ऑन डूइंग दीस थिंग्स. दैट्स व्हाट टेक्स टाइम. ओके, दैट्स व्हाट टेक्स टाइम. Right. So now it's done. Now actually मेरा फिल्म हो गया. Now to make it more interesting, I'll see what's there in the fourth one. ये देखो अभी ये एंगल है. So I have to take a piece from here. All right, let's watch it again. So yahan se dekho. What I'll do is I will see this again here. Ye to scene barabar hai. I'll take it from this spot. Yahan pe main bottle khali karta hu. All right. So main yahan pe cut karke rakhta hu. I'm going to split this tape here. All right. I'm going to again watch this one. I want to stop it exactly there. This spot I'm going to cut, right? This is the place I'm going to take the shot. So maybe there are several ways. I'm giving you the easy way now. I'm going to take the entire shot here, or main yahan pe roll karke main I'm going to go to the exact spot where I turn the bottle. Wahan pe main cut karunga. Let's see what happens. Ye maine bottle khol di aur ये जो एग्जैक्ट पार्ट है यहाँ पे मैं इसको स्प्लिट करता हूँ. आई एम गोइंग टू स्प्लिट दिस अगेन प्लेट. ये मैं पूरा रख देता हूँ ऐसे, एंड जस्ट व्हेन इज अबाउट टू दिस प्लेस आई एम गोइंग टू कट इट अगेन, राइट. आई एम गोइंग टू कट इट. आई एम डूइंग कंट्रोल टी. अब ये जो है यहाँ ये पार्ट मुझे यहाँ पे देना है. ओके, जहाँ पे मैंने ये यहाँ पे, राइट. एंड आई एम गोइंग टू कट इट अगेन. ये देखो दिस स्पॉट, राइट. दिस स्पॉट, दिस आई एम गोइंग टू कट अगेन, स्प्लिट. और ये जो बीच वाला पार्ट है ना, ये जो बीच वाला पार्ट है, इसकी जगह पे ये वाला पार्ट रखूंगा और ये उठा के बाजू में रख दूंगा. एंड यहाँ पे जो गैप है, दिस गैप आई वॉन्ट टू रिमूव, राइट. आई जस्ट रिमूव दैट गैप.
I just delete it. I took expand it a little bit to see that कहाँ गए गैप. यहाँ पे keep the cursor here, expand it and यहाँ पे जाके right. So now see how it looks. Now see how it looks, right? See how it looks now. ये जो सीन है सी यू गेटिंग द पॉइंट. ये इंटरेस्टिंग हो जाता है और यू हैव टू मैच द एक्शन. जब वो हाथ ऊपर करके डालने वाला होता है तभी मैं वहां से कट करके यहाँ पे डाल दिया. मैंने जब बॉटल अपटर्न की तभी मैंने वहां से कट करके इधर डाल दिया, राइट. सो दिस मेक्स इट इंटरेस्टिंग एंड इट शुड बी फ्लॉलेस. यहाँ पे ज्यादा चार फ्रेम ज्यादा आ गए तो पॉज आ जाएगा बीच में. सो यू टू बी वेरी फ्लॉलेस. सो व्हेन यू डू दैट ओएस थिंग, व्हेन यू डू प्रेजेंटेशंस, व्हेन यू शो एन एक्शन, व्हेन यू, सो मैंने यहाँ से कुछ ऐसा फेंक दिया वहां पे और दो शॉट लिए हैं तो एक वहां से एक यहाँ से, तो यू हैव टू स्टॉप दैट मोशन हियर एंड देन यू कंटिन्यू दैट मोशन फ्रॉम देयर सो दैट यू सी द ऑब्जेक्ट कमिंग डायरेक्टली टू यू, यू नो, थिंग्स लाइक दैट. या फिर आपको पीछे से दिखता है तो यू शूट मी फर्स्ट फ्रॉम दिस अभी जो दिख रहा है और फिर बाद में आप मुझे पीछे से करो इस एंगल से वो ऑब्जेक्ट फेंक दीजिए तो यू कैन सी द ऑब्जेक्ट गोइंग देयर. सो दिस थिंग्स मेक फिल्म इंटरेस्टिंग. सो सी इट अगेन व्हाट आई हैव डन. सो यू नो एग्जैक्टली. सो आई हैव कट दिस हियर चॉकलेट वहां पे बराबर मैंने कट किया. आई हैव वेटेड टिल दैट थिंग हैपेंस. सो आई हैव कट इट देयर एग्जैक्टली, राइट. अब ये जो है यहाँ ये भी मेरे पास है थोड़ा सा. सो लेट्स सी व्हाट हैज हैपेंस हियर. यहाँ पे देखते हैं. सी नाउ आई हैव नॉट बीन परफेक्ट इन दिस. आई हैव नॉट सेड दैट डायलॉग एग्जैक्टली एज आई सेड इन द अदर ओएस, राइट. सो थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे. लेकिन आई कैन ऑलवेज ऑलवेज डू दिस. ओके नाउ दिस दिस फ्रॉम हियर आई कैन टेक. सो आई एम गोइंग टू यू गो हियर यहाँ पे जाके जस्ट दैट स्मॉल क्लिप आई कैन टेक स्प्लिट. Just that much. Okay. यहाँ पे जब जहां मैंने कहा है ऊपर से डालो. Right. So this part and this part I'll match. It is matching. So अभी मैं यहाँ पे जहां पे वो है I'm not going to even cut that. I'm just going to place it on top. So there are two ways to do it. So here, this is it matching? You need have. I should be able to actually see the other one. So there, abhi yahan pe sound ka problem hai, so I'm just going to take this and I'm going to unlink audio and video. So ye uska video aur ye audio unlink ho gaya. Ye wala audio main delete kar deta hu. I just got the video there. Okay. So this thoda sa aage piche ho gaya. So you just have to move the tracks little bit. Yeah. Upar se daalo. Okay. तो हो जाए तो
सी इट मेक्स इट इंटरेस्टिंग. सो अगर अभी अभी वो डायलॉग डायलॉग बराबर नहीं है बट सी दैट्स व्हाट मेक्स इट इंटरेस्टिंग. सो दैट्स हाउ यू डू थिंग्स हियर. आर यू गेटिंग द पॉइंट? समझ रहा है आपको एडिटिंग में ये इंटरेस्टिंग फेजेस? या प्लीज. So supposing if we are like how you showed a tripod the other day, right? And we are filming maybe a podcast or something with you yourself speaking, and if there are any gaps with this, we can actually remove the gaps. And, right? And very nicely. And who doesn't make mistakes, ma'am? Even the best possible speakers when they are recording. See, when you are giving a speech, now you attend so many conferences. अभी तो मेरा बंद ऑलमोस्ट बंद ही हो गया. कॉन्फ्रेंस अटेंड करना, रिसर्च भी बंद हो गया है आजकल. मैं परसों ही ऊपर गया था कॉन्फ्रेंस और विशा का मैम से मिलने, और मेरा था कि यहाँ पे आने के बाद मेरा रिसर्च ऑलमोस्ट नील हो गया है. आई एम डूइंग सो मेनी अदर थिंग्स बट नॉट रिसर्च. आई मिस रिसर्च एक्चुअली. बस ऐसा ही हो रहा है कि मैं, मेरे दो स्टूडेंट्स मेरा माय टू रिसर्च स्कॉलर्स गॉट ए पीएचडी ड्यूरिंग दिस कोविड टाइम्स. उनके यानी उनके सिनॉप्सिस सबमिट होके, थीसिस सबमिट होके, उनका वाइवा होके, उनको डिग्री भी, बस डिग्री कागज का टुकड़ा आना बाकी है. कांग्रेचुलेशंस. थैंक यू. इनफैक्ट लास्ट वीक वन ऑफ देम डन डिड देयर वाइवा. बहुत ज्यादा है. बिकॉज सर मेरा ये, मैं इसलिए पूछ रही थी कि देर इज अ लॉट ऑफ requirements, or there is a lot of demand for online courses, even through AICT and you know all those government regulatory bodies. So, उसके लिए भी like if you record yourself like this and then if there are any gaps, then you can edit actually, them right through this. I'm actually developing one on communication theory. ऑलरेडी चालू किया मैंने थोड़ा थोड़ा एक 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 थ्योरी करना. इनफैक्ट आई एम डूइंग इट इन थ्री लैंग्वेजेस एक्चुअली. तो कम्युनिकेशन थ्योरी पे मैं चालू कर दिया ऑलरेडी काम टू डेवलप अ कोर्स. माय ओनली थिंग इज आई माइट हैव टू गो टू योर इंस्टीट्यूट टू गेट इट डन बिकॉज वी आर नॉट एफिलिएटेड. सो हमारा वो जो गुस्सा वगैरह है ना वहाँ पे नहीं जाएगा बिकॉज आई एम प्राइवेटली लेते नहीं वो लोग. यू दे टेक ओनली फ्रॉम ओनली एंड ओनली फ्रॉम एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट. So I have to do it probably from IOM करना पड़ेगा. हाँ तो anyway वो तो है चालू. I am already developing. अभी जो जैसे ये course है, for example I am running this exactly same course for 30 hours in Patkar College. Okay. Every day from 4:30 to 6:30 I have got the sessions. उन्होंने क्या किया है? Because they are an autonomous institute, they have made it into a 2-credit course. Okay. 2-credit means 30 hours. So that means the students are bound to come in again. They are bound. And they have opened it for an entire college. I've got 125. Okay. So of course I don't charge. They don't give me that kind of money for that. नहीं तो क्या मैं तो बस वही करूँगा और कुछ करूँगा? No, but this is a very good idea, sir. But RUSA pays. But RUSA pays me. The college doesn't pay me. They have got a grant from RUSA, and RUSA pays me directly. राष्ट्रीय उच्च शिक्षण अभियान शाम को रोज. वो जितने भी कोर्सेज होते हैं वो सारे ऐसे रिकॉर्डेड कोर्सेज ही होते हैं. सो आई वाज थिंकिंग कि रिकॉर्डिंग करने के लिए व्हाट सॉफ्टवेयर दे मस्ट बी यूजिंग. नाउ आई नो व्हिच वन. मोबाइल पे यूज करने का आई शुड समथिंग. I told you that I am developing the course. See this contraption. Yes. Right. This contraption. So I have got this made myself. I hope you can hear me. You can hear me, na? Yes. Okay. So I have got this made myself. मैं हार्डवेयर की दुकान में गया
उसको पूरा मुझे पानी के पाइप्स का और एंगल्स देना, वो एंगल्स में फिट करके मैंने ये किया. व्हाट आई डू, आई स्टैंड हियर, तो आई गेट अ फ्रेम ऑफ रेफरेंस, हाँ दिस इज माय कैमरा, ये हाँ एग्जैक्ट हाई डेफिनेशन का साइज है, 1920x1080, सो आई गेट अ ओके फ्रेम ऑफ रेफरेंस, आई स्टैंड हियर, मेरा कैमरा मेरे सामने होता है, एंड इफ आई वांट टू मेक अ पॉइंट, सो फॉर एग्जांपल आई डोंट यूज अ पीपीटी, आई से ओके ओके इफ यू वांट टू लर्न, सो व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ शॉट्स एंड एंगल्स, द फर्स्ट शॉट इज एक्सट्रीम लॉन्ग शॉट, तो यहाँ से एक एरो आ जाता है सामने. द सेकंड शॉट इज मिड शॉट से कैमरा लॉन्ग शॉट. सर, तो फिर ये जो आप मिक्स क्या करते हो प्रेजेंटेशन का और आप या बोलिए बोलिए. आई नाउ आई कैन हियर यू. ओ शी इज गॉट ऑफ रेंज, टू कम बैक. तर असं डेव्हलप करून घेतलाय मी, आणि आता असे कोर्सेस डेव्हलप करतोय त्याच्यावर मी मार्किंग करून ठेवलंय मागच्या साईडला. या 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 क्वेश्चन वॉज, आप बोल रहे थे कि आई स्पीक एंड देन देर इज दिस वन एरो कमिंग फ्रॉम हियर एंड शोइंग व्हाट यू आर सेइंग, राइट? तो ये जो मिक्स करते हो, आप जो बोल रहे हो और जो प्रेजेंटेशन में आ रहा है वो कैसे करते हो, दैट इज माय एडिटिंग में क्वेश्चन. आपको सिखाने वाला हूँ सब में. अच्छा ओके देन फाइन. I'm going to show you everything. See, हाँ, that's let what us I said. check. I'll be showing it, showing you your requirement. So, suppose tomorrow Sangeeta has got one requirement, Jayashree ma'am has got some requirement, you've got, Mrunal ma'am has got. If you want something specific, I'll show it to you in that specific. I'm going to first teach you normal editing. हाँ. But editing में ये सब चीजें हमारे editing में ही आती है. It's all. So I design an arrow and I just move that arrow, animate that arrow. It's not that kind of animation, a movie वाला animation. It's also called animation. राइट, सो आई जस्ट मूव द एरो इन, खटक वो आ जाता है, फिर निकल जाता है, फिर दूसरा एरो. आई मेड मार्क्स ऑन दैट, यू मे नॉट सी देम, आई मेड मार्क्स 5-6 मार्क्स. तो मैं वहां पे टच करता हूँ, वो जो वो फ्रेम दिखती नहीं है स्क्रीन में, वो फ्रेम दिखती नहीं है, आई जस्ट जूम इट इन अ लिटिल बिट, तो सिर्फ मैं दिखता हूँ एंड मेरे मार्क वो बराबर पॉइंट फिंगर वहीं पे जाता है, तो आई विल नॉट एंड अप यू नो काइंड ऑफ पॉइंटिंग इन ऑड प्लेसेस. I point exactly and I realize that happens in most of. So I was just wondering कि ये कैसे करते होंगे उन लोग. Or I also use tricks like I'll show you if I can prepare the video before our thing is over. I also do this and the best thing about this particular thing is मैं ऐसे करता हूँ, तो ऊपर से वो नीचे आता है. हाँ exactly, ये सब भी मैंने देखा है. और या फिर I do this, so the best way to edit a film is this, ऐसा करूंगा तो वो the मेरे हाथ curtain would go up ऐसे. हाँ ये सब देखा है. I was just wondering ये स्क्रीन कैसे आ करते जाता होंगे लोग. हाँ All you require is a frame of reference. So मैंने वो frame of reference के लिए बना के लिए है, मैंने actually खुद जाके बना के लिए, उसके dimension देख के वो pipe लाके काट के, तो उसने बड़ा बनाया था तो मैंने hacksaw blade लाके काट के उसको perfect measurements में बना के लिए है. So I use that. Perfect sir, आपने सब कर लिया, अभी मेरा काम आसान हो गया. So it hardly cost me 800-900 rupees. I don't think it even that much. 800-900 रुपए खर्चा आया उसको. वो अच्छे क्वालिटी के पाइप लिए मैंने, और वो मैंने बना के उसको ड्राइंग बना के उसको दे दिया. मेरे को ऐसे काट के देना, खाली घर पे आके फिटिंग कर दिया खाली, रेडी. सो एज सिंपल एज दैट. सो ये दिस व्हाट मेक्स इट मोर इंटरेस्टिंग. सो यू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स व्हेन यू स्टार्ट थिंकिंग, अगर मुझे ऐसे करना है तो मैं क्या करूँ. सो आई एक्चुअली स्टार्टेड शूटिंग, फिर मैंने जब मेरा शूट देखा तो मुझे समझ में आया कि मेरा पहला पॉइंट इधर है, दूसरा पॉइंट इधर है, तीसरा पॉइंट बीच में आया है, और आई समटाइम्स पॉइंट इट फ्रॉम हियर, समटाइम्स आई पॉइंट इट फ्रॉम फार, आई डोंट हैव अ फ्रेम ऑफ रेफरेंस, तो आई नीड टू डेवलप सम फ्रेम ऑफ रेफरेंस, सो आई बिल्ट दैट. अभी अभी परफेक्ट फ्रेम ऑफ रेफरेंस आता है, इट डजंट, आई डोंट मेक अ मिस्टेक देयर. सो दीज काइंड ऑफ थिंग्स आई कैन डू इट फ्रॉम हियर, तो ये देखो पॉइंट नंबर ये है, आई कैन पुल इट लाइक दिस, आई कैन इट लाइक दिस, ये सब. लेकिन कहां से करूं अभी, ये अभी मुझे यहां पे दिखता है, कहां से करूं. इफ आई वांट टू शो दैट ओके इफ यू वांट टू डू समथिंग हियर यू कैन पुल इट, तो जब मैं पुल करूंगा मेरे साथ में वो रेड कलर का स्क्रीन आएगा जिसके ऊपर टेक्स्ट होगा, एंड देन आई कैन पुश इट बैक. हाँ तो ये जो आप बोल रहे हो ना, मैं पुल करूंगा तो रेड कलर का स्क्रिप्ट आएगा, तो ये जो मिक्सिंग होता है तुम्हारा बोलना और तुम्हारा पिक्चर एंड देन
सुपर इम्पोज दैट, ये कैसे करते वो मुझे समझाओ सर। एक्चुअली एक्चुअली वेरी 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 सिंपल सर, नहीं हो रहा है, मैंने कितना कोशिश किया, कुछ सिंपल ही नहीं हो रहा है। इट्स एक्सट्रीमली सिंपल, दिस इज वन ऑफ द इजीएस्ट ट्रिक्स टू डू इन एडिटिंग। हां बस यू प्लीज टीच मी दैट। आई टीच यू दैट, डोंट वरी। आई टीच एंड यू डू इट ऑन योर मोबाइल फोन आल्सो, सो आप घर जाते आते भी कर सकेंगी वो। क्योंकि आप जो अभी सिखा रहे हो ना, ये मैंने ऑडियो में करके देखा है जो आप अभी सिखा रहे हो ना, सो ऑन द सेल फोन वी कैन मैनेज टू डू इट विद द ऑडियो क्लिप्स, बट विद द वीडियो क्लिप्स नहीं होता ना सर। अच्छा नहीं होगा, होगा वो वीडियो क्लिप्स भी वो फोन पे भी होंगी। या सो यू गॉट द आइडिया। अभी अभी हम लोग फिल्म देखते हैं कैसे हो गई वो एक बार, सो यू यू गेट एन आइडिया। अभी उसमें और भी कुछ कर सकते हैं, आई कैन टेक सम मोर शॉट्स एंड रिप्लेस देम हियर और देयर, ये सब हम कर सकते हैं, लेकिन ये एडिटिंग होता है एंड सो इजी। आपने देखा मैं सिर्फ स्प्लिट कर रहा हूँ, मूव कर रहा हूँ। अच्छा नॉर्मली हमारे जो भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें जो ऊपर क्लिप होती है वो पहले दिखती है, इस सॉफ्टवेयर में नीचे डालनी पड़ती है। So that's why I made a mistake there. I don't use this software. I use a very high-end software. Actually, I use very professional-grade software. It's called Adobe Premiere. Right? Adobe Premiere. I use Adobe Premiere software. I have the entire Adobe suit which I require. I mean, usme Photoshop aata hai, Premiere aata hai, Illustrator aata hai, InDesign aata hai. I've got about 10 softwares, out of which 8 I use regularly. Right, so I need all that because I do a lot of things, but it's expensive also. It costs about 25,000 per year. Right, there's no, you can't buy it for once. Pehle hota tha, you bought one DVD or CD, wo install kar diya, you got it for lifetime. Abhi perpetual license nahi dete, wo they only give this. So let's watch the film once. Ek baar film dekhte. Abhi jo condition is already 1040. सीधा डाल के नहीं डालेंगे, बस ऊपर से डालोगे तो बराबर चला जाएगा, राइट? उसका ट्रैजेक्टरी जैसा आना, वैसे डालो तो हो जाएगा। अब यहाँ पे इसका साउंड एक बार आया है, राइट? सो व्हाट आई एम गोइंग टू इज आई एम गोइंग टू डू राइट क्लिक एंड आई एम गोइंग टू से अनलिंक साउंड ऑडियो एंड वीडियो। तो अभी ये ऊपर का ये जो ये उसका वीडियो है, ये उसका ऑडियो है, इसके अंदर एक साउंड आया है, बराबर? देयर इज वन साउंड व्हिच आई डोंट वांट, सो आई एम गोइंग टू एक्सपैंड दिस क्लिप एंड सी कहाँ पे। ये देखो यहाँ पे साउंड दिख रहा है आपको। सी इन एडिटिंग आप सुन भी सकते हैं, साउंड देख भी सकते हैं, राइट? दिस इज कॉल्ड अ वेव फॉर्म ऑफ द साउंड, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, दिस इज द वेव फॉर्म। यहाँ पे जो दिख रहा है आपको ये वेव फॉर्म, आई एम गोइंग टू गो अहेड एंड शो यू दैट वेव फॉर्म। सी दिस, दिस इज द वेव फॉर्म, आई डोंट वांट दैट साउंड, राइट? तो ये पार्ट जो है यहाँ पे मैं जाके, अरे कहाँ गया, यहाँ पे मैं कर्सर ला के राइट क्लिक करके स्प्लिट करता हूँ एंड दिस पार्ट आई एम गोइंग टू डिलीट, remove and leave the gap. यहाँ पे मुझे gap चाहिए, I don't want to remove the gap, right? So I'll just make it smaller again. And अभी वो जो sound है नहीं आएगा। See, अब sound नहीं आया वो। वो I can play with the sound. Now there's one small thing remaining before we leave for the day. Let us say I've got a एक कौन सा music है देखते हैं। Okay, this is some music they have got. I'm going to use it directly. I just pull the music down on a track here. If you can see here, this is an audio track. This is a video track, right? So I just put the music here. Abhi iska volume bahut zyada hai, so there is one. I'm just going to right click here and I'm going to say edit audio, trim nahi karna mujhe wait. Isme thoda mujhe bhi dekhna padega. Ye dekho. You can see this. Ye jo hai na, can you see that? There's a dot there.
आई एम जस्ट पुलिंग दिस, ये देखो इंक्रीज एंड डिक्रीज द साउंड, राइट, इंक्रीज एंड डिक्रीज द साउंड, एंड इफ आई एड अ कंट्रोल कमांड और समथिंग यहाँ पे आई कैन एड अ की फ्रेम, राइट, आई एड अ की फ्रेम हियर, होल्ड अ कंट्रोल की, कंट्रोल की, कंट्रोल की, आई कैन एड की फ्रेम्स, और इसका फायदा क्या है, आई कैन जस्ट मूव दिस पार्ट हियर, यहाँ पे इतना. सो अभी अभी लेट्स डू एन एक्सपेरिमेंट क्विकली, ये मैं अभी प्ले करूंगा, ये बहुत ज्यादा है अभी भी, सो आई एम जस्ट गोइंग टू अंडू, ये मैं कम कर देता हूँ. That's nice. अब इस स्पॉट पे आई कैन इंक्रीज द वॉल्यूम, सो आई एम गोइंग टू यूज द कंट्रोल की एंड एड अ नोड हियर, इट्स कॉल्ड अ की फ्रेम, एंड टिल I begin talking again, I'm going to use this as another one. और फिर यहाँ से पीछ के इसको मैं, sorry, I add another one, control, control. और इस नोड को मैं ऊपर खींचूंगा, ये देखो अब क्या हो, so when I've got a dialogue which is important, then I'll get I can reduce the sound, and when there's no important dialogue I can increase the sound. Let's watch the entire thing from first. I'll do once more quickly. Can design sound like this. All right, you can actually design sound like this. We heard this. हो गया यहाँ पे जाके I just cut split the audio tape clip. The film is ready. Save the file and the film is ready. So I can play with it more. I can take some more small ones and place to make it more interesting. That's how we do the edit. That's how you are going to do the edit also, right? And when we are talking of the academic thing, you don't have to do much. You first do the entire speech completely, and then you start putting the slides on top. I'll show you. Kisko bhi, haan. This is something that I have been trying, but I am not able to get a hang of it. So please teach me this part. तीन साल से तो हम लोग साथ में हैं, कभी भी आपसे पूछते थे पता देता था, तो इन तीन साल पहले आपका काम हो जाता था. Okay. So any questions? I think what you should do now is you should watch this tomorrow whenever you get the time, and actually try it. मैंने आपको ये सब छह वीडियो भेजे हैं. You watch mine and you do it exactly like that. Try to do it exactly like that. Actually copy karo. Get the hang of it. Right? Zara tumhi swata prayatna kela bhi karte tasach kara adhi. Te karta tumhala prayatna kaay karala pahije. Mi sagla bollelo ahe split kasa karto kaay karto. Te tumhi actually mouse keyboard kela na ki magas tumhala prayatna ki exactly kaay problem yetat te. Ani te swata practice kela shay kadhi shikta yet nahi. Tyamule practice kara udyala. Ani let's see how much you can do. You have got two more days. You have to make your film. Don't forget that.
मैं तो सर्टिफिकेट देना नहीं हूँ। अच्छा, यू आर गोइंग टू गिव सर्टिफिकेट्स आल्सो? आई स्टार्टेड टू बैचेस व्हेन वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स वांटेड टू गिव दैट सर्टिफिकेट इन दिस ऑफिस। ऑफिस पे उनको देना था एंड देन ही आस्क्ड मी सर कैन यू गिव अ सर्टिफिकेट। आई सेड आई कैन। फिर मैंने मेरे कंसल्टेंट को पूछा, भाई मैं सर्टिफिकेट दे सकता हूँ ना? तो उसने बोला, फिर तुमने मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में रजिस्टर क्यों किया? Because you can give certificates. You can't give a diploma, you can't give a degree, but you can definitely give a certificate that somebody has completed your workshop. Legally allowed to give a certificate. Tab se maine certificate dena chahta hu. So, okay. Haan, logon ki requirement hoti hai. I mean, some people want to add it to your portfolio. Their requirement hoti hai. It adds points to their portfolio. Anyway, so thank you again, ladies, for joining me. Thank you very much for the class today. It was a little complicated for me to understand, but definitely I get a hang of it soon. Actually, it's not, but if you do it, you'll find it extremely easy. Inshallah. Just do it. Yeah. Inshallah. Thank you, sir. Good night. Good night, everybody. Good night. Yes, good night. Sangeeta, bye. Bye.